أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم وما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب چند واقعات سورہ ہود میں جس کی ابتدا پیغمبر نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم اور ان کے درمیان میں پیام خداوندی بذریعہ پیغمبر نوح علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں کی اصلاح کے لیے انتظام کیا جانا اللہ تعالیٰ کی طرف سے قوم کو بڑی مہلت دی دی گئی جو 950 برس کے آس پاس اسی طرح اس کے بعد پھر زمان دراز کے بعد پھر لوگوں کے اندر بگاڑ ہوا تو پھر ایک قوم کے پاس ایک دوسرے پیغمبر کو پھر تیسرے پیغمبر کو پھر چوتھے پھر پانچویں پھر چھٹے اس طرح 6 کے تذکرے اس کلام پاک اس سورے کے اندر ذکر ہوئے جس کے اندر بنیاد اللہ تعالیٰ کی جانب سے انسان کو اصلاح کے لیے اور رحم فرماتے ہوئے ہدایت کے سارے انتظامات کیے. ویسے تو یہ نظام ہزاروں میں چلا ہے جو 100,000 سے زائد انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے قوموں کا ذکر ہے، لیکن کلام پاک میں ان تمام کا ذکر نہیں کیا گیا. یہ سارے کے ساری چیزیں قصے کے طور پر تمہارے سامنے ذکر نہیں کیے گئے، اس کی حکمت علت آج کی ان آیتوں میں بتائی جا رہی ہے. ان ساری چیزوں کو سامنے رکھنے کے بعد کہ اللہ کا ارشاد ہے کہ دیکھو یہ جو چیزیں بیان کی گئیں، انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو انسانوں کے درمیان میں نبی بنا کر بھیجنا، اپنے پیام کو پہنچانے کے لیے انسانوں میں سے خاص طور پر اختیار کرنا، یہ ساری کی ساری چیزیں وہ تفصیلات جو ہوئی تھیں جو تمہارے سامنے پیش کیے گئے اس امت کے افراد کے لیے، اس موجودہ دنیا کے لوگوں کے لیے، بلا کسی مذہب و ملت کے ہر انسان سے خطاب عام طور پر بلکہ خاص طور پر ضمن میں مسلمانوں کو بھی. دیکھیں سارے کے سارے واقعات جو ذکر کیے گئے ان تمام بستیوں کے جس میں آباد بستیاں تھیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا تھا، اللہ انہیں پال رہا تھا، پرورش کے سارے انتظامات فرما رہے تھے جو آج بھی فرما رہے ہیں. ہر انسان چاہے وہ اطاعت کرنے والا ہو کہ نہ ہو، جو جی رہا ہے، جو زندہ ہے، جو کھا رہا ہے، پی رہا ہے، کون کھلا رہا، کس نے زندہ رکھا، اللہ کا رزق کھا رہا، اللہ کی نعمتوں سے لطف اندوز ہو رہا، اللہ کی مہربانی سے زندہ ہے، زندگی دے رکھا ہے، تو ان واقعات کو جو غرض اللہ تعالیٰ کی انسان کو پیدا کرنے کی ہے، یہ ساری کے ساری چیزوں کا مالک، خالق، رازق اللہ تعالیٰ ہے. بندہ مخلوق ہے، بندہ مرزوق ہے، بندہ مربوب ہے رب سے، وہ پالتا ہے، یہ پل رہا ہے، وہ باقی رکھ رہا ہے، یہ باقی ہے. تو آج کی دنیا کے افراد کو ذکر ہے کہ دیکھو ہم نے اس کو تمہارے سامنے پیش کیا، تو پھر ان کو رزق کا انتظام کیوں کریں؟ یا رزق کے اسباب جس کے لیے پیدا کر کے رکھے گئے ہیں تو اس دنیا کا حصہ اب ان کو بنا کر رکھے کیوں؟ تو لہٰذا اللہ تعالیٰ نے اپنے غضب
को जाहिर करते हुए उन कौमों को बर्बाद किया, उन बस्तियों को बर्बाद किया। ये अल्लाह ताला का तरीक़ा और सुन्नत आज भी कायम और बाकी है। जो फलां शक्ल की वबा फलां जगह इस तरह हलाक हुए, इस तरह बर्बाद हुए, फलां कस्म का सैलाब आया इस तरह हलाक को बर्बाद हुए, फलां कस्म का जलजला आया इस तरह हलाक को बर्बाद हुए, अलग अलग इलाके से, वो तरीक़ा आज भी बाकी है। नबियों का नबूवत का सिलसिले को रोक दिया गया, इसको सारे नमूने पेश कर दिए गए। अब वही के ज़रिए से अलग से नबी आकर तुम्हारे सामने वजाहत नहीं करेगा कि देखो इसकी वजह से हुआ है। लिहाजा आज के इंसान को कहते हैं अल्लाह ताला मिन्हा खाइम, जो बस्तियाँ जो शहर बर्बाद हुए, हलाक हुए, निस्तो नाबूद हुए, चाहे वो अजाब की कोई भी शक्ल हो, उनमें से दो किस्म की शक्लें हैं। बास तो उसकी कई नमूने आज भी कायम और बाकी हैं अलामतों के तौर पर। वह हसीन तो बास तो उनको निस्त और नाबूद पूरे ज़मीन से ही ख़त्म कर दिया गया, ऐसा कि गोया कभी इंसान रहता था नहीं रहता था पता नहीं। आज के ज़माने में तो इन सारी चीज़ों को जानना और भी आसान है। मुख्तलिफ मुकामात पर खुदवाई कमोबेश दुनिया के हर हिस्से में, बर्फीला इलाका हो के गैर बर्फीला इलाका हो, खुदवाई में बात चीज़ें निकलती चल रही हैं। तो इंसान उन चीज़ों से अंदाज़ा लगा रहा है। फन तारीख़ की बुनियाद और असल इसी चीज़ के ऊपर है, जो कदीम तारीख़ का अता पता चलाने का तरीक़ा। तो कहाँ से आए? तो नमूने के तौर पर अल्लाह ने बता दिया कि कुछ कायम हैं, बाकी हैं कुछ तो ख़त्म कर दिए गए हैं। इस पर गौर व फिक्र करो, इबरत हासिल करो, वरना इस दुनिया पे तुम्हें रखना क्यों, रिज़्क देना क्यों? वहुवल्लज़ी यरज़ुकुकुम मिनस समाई, सारे इंतज़ामात आसमान से बुलंदियों से अल्लाह ताला फरमाते हैं ज़मीन वालों के ऊपर। तो इसके दो तरीक़े हैं, या तो कौमों को बर्बाद करते चले जाना अजाब नाजिल करके, या पूरी कायनात को ख़त्म कर देना। सिर्फ दो ही रास्ते हैं। पहला रास्ता बार बार इख्तियार करते चल रहे हैं, दूसरा रास्ता इख्तियार करेंगे आखिरी शक्ल होगी जिसका नाम है क़यामत। तभी जो भी हुआ जिनका जिक्र किया गया, किस तरीक़े से हालात को बर्बाद हुआ, क्या खराबियाँ थी, तो माँ वलम नाम। अब गौर करो इंसानों, क्या हमने इनके पर ज़ुल्म किया, ज़्यादती की? हमने तो आइन अदल व इंसाफ किया, ज़र्रा बराबर भी हमने जुल्म नहीं किया। फिर अजाब आके हलाक को बर्बाद हुए ना, खैत आके लोग परेशान हैं ना, हमने कुछ नहीं किया, इंसानों ने किया। जो तरीक़े इख्तियार करने के हमने बताए, वो तरीक़े को इख्तियार नहीं किया। हर चीज़ बनाकर सबब के साथ जोड़ दिए, उसकी फितरत बता दी। मसलन आग है, ये जलाने वाली कैफियत है। अब आग में कूद जाओ, आग लगा लो, ये फरमाओ कि हमें जलाना नहीं, हम जलना नहीं। ये गुनाह करेंगे, नाफरमानी करेंगे, राज़िक के रिज़्क का शुक्र अदा नहीं करेंगे। खालिक ने पैदा कर कर रूह बाकी रखकर जो रखा है उसके तकाज़ों की तकमील नहीं करेंगे। हर इंसान को पैदा कर कर हुकूक बराबर आज़ादी के दिए हैं, लेकिन एक इंसान ताकत के बलबोते पर, हुकूमत के बलबोते पर, क़ियादत के बलबोते पर, लीडरी के बलबोते पर, या किसी ओहदे के बलबोते पर किसी के ऊपर ज़ुल्म करे, उसके हक़ को तलब करे, तो उसका वबाल उस पर लौटेगा नहीं लौटेगा? तो लिहाजा हमने जुल्म नहीं किया,
वलाकिन ज़लमू अनफुसहुम, ये नाफरमानी करके इन्होंने अपने आप के ऊपर मुसीबत को मोल लिया। ठीक है, जब जब ये मुसीबतें आईं, अल्लाह जो रब हकीकी है उसको छोड़कर जो तरीक़ा इख्तियार किया है ये हमारे काम आएंगे, चाहे बुत की शक्ल हो, हुकूमत की शक्ल हो, ताकत की शक्ल हो, मालो मता की शक्ल हो। तो ऐसे वक्त पर तो तुमको बचाना था, फमा अगनत अनहुम, लिहाजा इनके सारी की सारी चीज़ें इनके कुछ काम नहीं आई। क्या नहीं बचाया इनको? उनके आलिया ने इनको माबूद का दर्जा दे दिया। माबूद बशक्ल पुतले के ही होना ज़रूरी नहीं। चलो किसी ने चाँद की पूजा किया करता है, सूरज की किया करता है, मौसम की करता है, दरख्त की करता है, पत्थर की करता है, इंसान की करता है, इख्तदा पर क़ायम इंसान की करता है, ताकत वाले इंसान की करता है, वगैरह वगैरह, इन चीज़ों को माबूद के जैसा बड़ा दर्जा दे रखा है। जब ये जान पर आ पड़ी तो ये आगे बढ़कर बचाना था ना, कि ये चीज़ें तुम्हारे काम क्यों नहीं आई? तो फिर काम आने वाली चीज़ को समझते क्यों? अल्लज़ीन यदूना मिन दूनिल्लाह, अल्लाह को छोड़कर इनके पीछे पड़े थे तुम, इनको पुकारते थे, इनकी परस्तिश करते थे, मिन शहीन ज़रा भी काम नहीं आए, जब अल्लाह ताला का अज़ाब इनके पास आ गया। तो लिहाजा अल्लाह की रहमत से मुस्तफ़िद हो रहे हैं, तो अल्लाह से बचाने वाली भी चीज़ अल्लाह ताला की रहमत की तरफ रुजू हो जाओ, तौबा और इस्तग़फ़ार करें। जब अल्लाह का ग़ज़ब आया तो इनको कुछ काम नहीं आया, आया तो क्या काम आया? वमा ज़ादुहुम ग़ैरा तद्बीब, तद्बीब तब्दुन से, जैसे तब्बत यदा अबी लहब, तब्बुन वाला लफ्ज़ तद्बीब, सिवाय हलाक को बर्बाद करने के इससे बढ़कर कोई चीज़ आई ही नहीं काम। एक बात ख़त्म कर नतीजे, बस इसी तरह तुम्हारे रब की गिरफ्त होती है। जब अल्लाह ताला किसी बस्ती के को गिरफ्त में लेना चाहते हैं, सख्ती बरतना चाहते हैं, नाफरमानी की सज़ा के तौर पर, इसलिए कि दुनिया का हर इंजाम ख़तई आखिरी नहीं है, इसके बाद हिसाब किताब होने वाला है। जब अल्लाह ताला की गिरफ्त होती है ऐसे लोगों से, ऐसे मकाम से, ऐसी बस्ती वालों से, ऐसे मुल्क वालों से, जब वो ज़ालिम होते हैं, नाफरमान होते हैं, फासिख होते हैं, तर्ज ज़िंदगी में सारे बिगाड़ पैदा करके रखकर, माशरे के अंदर बिगाड़, फसाद, खराबियां पैदा कर रखते हैं, तो इसी तरह अल्लाह ताला की गिरफ्त हुआ करती है। जब होती है तो इन्ना अख़ज़हू अलीमुन शदीद, बहुत सख्त किस्म की पकड़ होती है, बच नहीं पा सकता। लिहाजा इन सारी चीज़ें जो हमने तफसील से पेश की हैं, इसके अंदर कई इबरत की चीज़ें हैं, गौर करो, इबरत हासिल करो। लेकिन यकीनन इबरत हासिल करेगा हर वो शख्स जो मरने आखिरत के अजाब का यकीन करेगा, जो अकीदा है इंसान इस दुनिया में उसको मरना है, मौत आनी ही है, ज़िंदगी यहाँ पर तमाम नहीं है, तो बाद वाली ज़िंदगी का यकीन और अज़ाब और गिरफ्त जो हिसाब किताब की होगी, उससे जो जिसका खौफ, उसका खौफ जिस किसी को होगा, यकीनन इन सारे वाक़ियात के ज़रिए से इबरत हासिल करेगा। आखिरत का अज़ाब कब होगा? ज़ालिका यौमुन मजमूउन, उस दिन जिस दिन तमाम को जमा कर दिया जाएगा, उठाया जाएगा सारे के सारे इंसानों को, और फिर वाली का यौम मशहूद, रब के सामने सबको शाहिद मौजूद होना पड़ेगा, अरे सबकी हाजिरी लाजमी होगी, कोई बच नहीं सकेगा, कोई छूट नहीं सकेगा। वहाँ
نُؤَخِّرُ إِلَّا لِأَجَلٍ مَّعْدُودٍ. अब जो आखिरत का दिन आने वाला है आएगा, हम खुद उसको आगे बढ़ा कर रखे हैं, जब आएगा, जब वक्त मुकर्रर होकर रहेगा, वो बड़ा हौलनाक दिन होगा. यौमयाति ला तकल्लमु नफ्स, यौमयाति ला ततकल्लमु नफ्स. असल यही है. अरे वो फायदा ही एक काबू गिरा भी देते हैं. ला ततकल्लम पढ़ने पर कुछ नहीं, असल है माना हुआ. यौमयाति ला तकल्लमु नफ्स ऐ ला ततकल्लमु नफ्स. उस दिन किसी के अंदर मजाल ताकत नहीं होगी, बोलने की ताकत भी नहीं होगी, कोई जबान से एक लफ्ज़ भी कहने सकेगा वो शक्ल होगी. और जब कहने की शक्ल दी जाएगी, जब वक्त आएगा, तो अल्लाह के हुक्म से या कोई किसी की रहबरी भी नहीं करेगा, मदद भी नहीं करेगा, हिमायत भी नहीं करेगा, किसी के अंदर मजाल नहीं. और जिनके हक में होना है इल्ला बिज़्नी, अल्लाह के हुक्म से जब होना है बहुत बाद में होगा, तो वहाँ नतीजे सिर्फ दो ही होंगे, यानी दो हिस्सों में बढ़ जाएंगे इंसान. जिनके हक में फजल खुदाबंदी हो गया वो सईद है, जिनके बदअमली तौबा न करने की वजह से अल्लाह की नाराज़गी का सबब होगा, तो वो शकी और बदबخت है, यानी या तो जन्नती होगा या दोज़खी होगा, या काबिल रहम होगा या काबिल अज़ाब होगा. तो काबिल अज़ाब काबिल गिरफ्त सख्त हो जाएंगी, वो शकी बदबخت है, इंतहाई बदनसीब शख्स होगा. तो ये बदबختی को दूर करने का ज़रिया और मकाम और वक़्त दुनिया की मौजूदा ज़िंदगी है. इसीलिए वो गैब वाली चीज़ को बार बार बताते चलते हैं. अगर ये नहीं करेगा तो शखावत ही का सामना करना पड़ेगा, और इससे जो निकल गया तो उन्हें सईद बन जाएगा, सआदतमंद हो जाएगा. तो ये शखावत वालों का अंजाम कैसे रहेगा, सआदतमंदों के लिए इनाम कैसे कब तक रहेगा, उसकी तफसील अगली आने वाली 3 आयतों में.